लास्ट ईयर मेरा नहीं हुआ था बिकॉज मैंने अपने आप को बहुत ज़्यादा वर्कअप कर लिया था उस टाइम पे। इट वॉज डूएबल फॉर मी, कैट इज़ डूएबल फॉर एवरी वन, बस आपको प्रेशर कंट्रोल करना आना चाहिए। लास्ट ईयर मैं प्रेशर कंट्रोल नहीं कर पाई थी। गिव अप करने का सब सोचते हैं, वो एक दिन का रहता है जब परसेंटाइल आता है, बट फिर उस पर ऑब्वियसली मेरे फ्रेंड्स ने काफ़ी हेल्प किया कि नहीं नहीं हो जाएगा। एंड ऑब्वियसली एक वो भी रहता है कि व्हाट इज़ योर नेक्स्ट स्टेप। लॉजिकल नेक्स्ट स्टेप आपका MBA, मेरा MBA ही है। सो मुझे तो करना ही था 1 साल में, 2 साल में, 3 साल में।